নমস্কার ইনস্টা খবরের স্বাগত আমি অনুশ্রী জম্মু কাশ্মীরের বিধানসভায় বিশেষ অধিবেশন চলাকালীন এক গুরুত্বপূর্ণ বক্তব্য তুলে ধরলেন পুলওয়ামা কেন্দ্রের পিডিপি বিধায়ক ও যুবনেতা ওয়াহিদ পাড়া পেহেলগাঁও হামলা নিয়ে আলোচনা চলাকালীন তিনি বললেন এই হামলার উদ্দেশ্য ছিল সাম্প্রদায়িক উস্কানি কিন্তু আমাদের ধৈর্যের প্রশংসা করা উচিত तारी मंतब्य इसी मध्य राजनीतिक महोले आलोचना ঝড় তুলেছে কি বললেন তিনি কি পেখพาะটে এই মন্তব আসুন দেখেনি এই বিশেষ প্রতিবেদন স্পিকার সাহেব इसमें कोई शक नहीं कि पहलगाम में जो इंसिडेंट हुआ इट्स एन क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी नॉट जस्ट अ टेरर एक्ट और द पैटर्न ऑफ किलिंग्स वाज कि यह सिर्फ एक टेरर एक्ट नहीं बल्कि एक कम्युनल एक्ट था एक कम्युनिटी के लोगों को टारगेट किया गया द रेजोल्यूशन इज अ रिफ्लेक्शन ऑफ पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर फ्रॉम एवरी नो एंड कॉर्नर हर जगह कश्मीर के कोने कोने से जो आवाज़ है शायद आज पहली बार छह महीने में हम इस हाउस में जब भी बैठे हमने लड़ा इशूज़ पर डिफ्रेंसेस थी छोटे छोटे मसलों पर लेकिन एक चीज़ जो हमें आज यूनाइट करती है वो कहीं ना कहीं पहलगाम की कुरबानियाँ हैं या पहलगाम की शहादतें हैं जिन लोगों ने दी देव बॉट्स टुगेदर ऑन द सेम पेज ऑल ऑफ हस मैं सिर्फ इतना कहूँगा सर कि पहलगाम के लोग जो वहाँ पर मरे उन्हें शहीदों का दर्जा मिले उसके साथ साथ एक बहुत बड़ी चीज़ जो हमने पहली बार कश्मीर में दी चाहे पुलवामा हुआ चाहे मुंबई का अटैक हुआ चाहे करगिल हुआ कभी भी कश्मीरीज एंड कंट्री हैज़ नेवर मोन ट हमने कभी भी तीस साल की वायलेंस में मातम एक साथ नहीं किया लेकिन आज पहली बार कश्मीर पूरे मुल्क के साथ मातम कर रहा है चाहे जाम मस्जिद में मीर वाइज की आवाज़ सुने आप वो इस रेजोल्यूशन की तइद करता है लाल चौक में महब्बा जी ने पहला प्रोटेस्ट किया वो इस रेजोल्यूशन की तइद करता है उमर साहब ने ऑल पार्टी मीटिंग की गर्ज ये था कि हम मुल्क के साथ है कौम के साथ है कल सुनील शर्मा साहब ने बीजेपी की जो लीडर ऑफ अपोजिशन है उन्होंने कहा कि कश्मीरियों का जो रिस्पांस था कहीं ना कहीं उसको मुल्क में एक्नोलेज किया जाता है मैं सर ये कहूँगा कि हर मुल्क की आजमाइश होती है हर मुल्क की किसी भी कौम की आजमाइश जीत या खुशी में नहीं की जाती हर मुल्क की आजमाइश या हर मुल्क की जो टेस्टिंग टाइम्स होते हैं शायद इस मुल्क के लिए पहलगाम एक बहुत बड़ा टेस्टिंग टाइम था और पूरे मुल्क की आज हिंदुस्तान की आजमाइश हो रही थी और हिंदुस्तान के हिंदू ने जो सब्र किया पूरे मुल्क में बिकॉज द ऑब्जेक्टिव ऑफ अटैक ओज द ऑब्जेक्टिव ऑफ अटैक टारगेट किलिंग ऑफ हिंदूज कहीं ना कहीं हिंदूज अक्रॉस इंडिया हर शोन पेशेंस उसको भी हम एक्नोलिज करेंगे उसके साथ साथ जो कश्मीरी मुसलमान ने रिस्पॉन्स किया उन्होंने mm -hmm. कहा इट्स अ क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी इट्स इट्स वायलेंस इट इज अनएक्सेप्टेबल और क्योंकि सिविलियंस मारे गए सिक्योरिटी पे अटैक नहीं था आम नि लोगों पे था मैं ये कहूंगा सर कि शायद एक कौम की आजमाइश होती है कि कि वो क्राइसिस क्राइसिस में में कैसे डील करें और क्राइसिस में पूरे मुल्क ने ऐसे बिहेव किया कहीं कि ना कहीं कही हमें लगा हम एक कौम की तरह बिहेव कर रहे हैं सब्र से बिहेव करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि जिन लोगों ने यह अटैक किया जिसका गर्ज था मुल्क में राइट्स उठे हिंदू मुसलमान तनाव बढ़े शायद उसको कामयाब नहीं करने दिया बाकी में सभी लोगों को एक बार फिर गुजारिश करूंगा जो पहलगाम में मरे उन्हें शहीदों का दर्जा मिले और उसके साथ साथ जो कश्मीर में कुछ सख्तियां हुई है जैसे कई लोगों के घर उजाड़े गए उनसे भी एलिनेशन बढ़ता है जब आप टेररिज्म को खत्म करने की बात करते हैं आपने तीस साल टेररिस्ट मारे बट एवरी टाइम यू किल टेररिस्ट यू ऑल्सो डो नॉट एंड टेररिज्म द ओनली टाइम देर इज एन एक्शन अगेंस्ट टेररिज्म इज दिस मूवमेंट वन द पीपल ऑफ़ जम्मू एंड कश्मीर हैज रिजेक्टेड ওয়াহিদ এই মন্তব্য শুধু রাজনৈতিক নয় সামাজিক বার্তাও বহন করে সহিষ্ণুতা ও সম্প্রীতির পক্ষে এক দৃঢ় অবস্থান হামলার মতো ঘটনা আমাদের বারবার মনে করিয়ে দেয় যে সন্ত্রাসবাদী প্রচেষ্টার মূল উদ্দেশ্যই সমাজে কোনো বিভাজন সৃষ্টি করা কিন্তু এই ধৈর্য এই ঐক্যই হতে পারে তার জবাব জম্মু কাশ্মীরের ভবিষ্যৎ নির্ধারণ করবে এখানকার মানুষের এই সহনশীল মনোভাব ও শান্তির পথে চলার ইচ্ছা কোথাও যেন এই ভিডিওটা আমাদের দেখায় হিংসার শেষ শান্তির শুরু এই মুহূর্তে এতটাই আরো খবর ও আপডেট জানার জন্য চোখ রাখুন আমাদের চ্যানেলে ধন্যবাদ